अभी वाइज़र खोल के अपन साउंड टेस्ट कर रहे हैं, देखते हैं कितना विंड नॉइज़ पकड़ रहा है। ऑल्दो हम लोग सिटी के अंदर हैं तो उतना स्पीड में तो नहीं जा पाएंगे, बट फिर भी आजू बाजू का साउंड और हवा का साउंड कितना ले रहा है। और अभी वाइज़र बंद करके कितना साउंड ले रहा है। रिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा आ रहा है मुझे। हाँ, तो अभी अपन ज़्यादा स्पीड में तो नहीं है, बट फिर भी एयर ऐसा रहेगा अगर जब सिटी में चलेंगे तो। और ये ब्रिज मस्त वाला। और ये सिग्नल भी अभी बंद हुआ है। चलो कोई ना, अपन लेंस का मोड चेंज कर लेंगे। अरे हम चले अभी 360 मोड पे, वाइज़र खोल के हम लोग ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। मुझे अभी तो पता नहीं चलेगा कि कितना साउंड आ रहा है, कितना विंड ब्लास्ट आ रहा है, बट देखते हैं कि कितना आ रहा है। एडिट जब करेंगे, जब फुटेज को चेक करेंगे तब समझ में आएगा कितना विंड ब्लास्ट पकड़ रहा है, कितना मेरा साउंड पकड़ रहा है। फिलहाल मैंने माइक, आप देख सकते हो, तो मैंने यहाँ लगाया है ऊपर में, तो यहाँ से सामने से डायरेक्ट विंड का कांटेक्ट है। अब मैं वाइज़र बंद कर रहा हूँ। वाइज़र बंद करने के बाद विंड का साउंड कितना आ रहा है। वैसे मैंने सोचा है कि अगले राइड के पहले गाड़ी का क्लच प्लेट चेंज कर दूँ, क्योंकि वैसे भी ऑलमोस्ट 80,000 हो गया है तो, और अभी तक क्लच प्लेट चेंज नहीं। और मुझे ना थोड़ा सा पावर में लैग फील हो रहा है, मतलब उतना पावर ट्रांसमिट नहीं हो पा रहा है इंजन तक के। और वैसे भी 80,000 हो गया है, 50,000 तक के क्लच प्लेट चेंज कर देना चाहिए। उसके ऊपर भी 30,000 चल चुका है। तो भाइयों ऐसा है कुछ अपना सेटअप।